ये है बर्फ द्वीप, मायूसी के ऊपर 12 दिन दूर और जानलेवा ठंड से कुछ डिग्री नीचे। ये मुसीबत की रेखा के बीचों बीच बसा है। मेरा गांव जो है मजबूत, ये 7 पीढ़ियों से यहाँ पर है, लेकिन हर बिल्डिंग नई लगती है। यहाँ हम मछली पकड़ते हैं, शिकार करते हैं और हसीन शाम का लुत्फ उठाते हैं। यहाँ मुसीबत सिर्फ कीड़े मकोड़े हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हर जगह मक्खियाँ मच्छर होते हैं। हमारे यहाँ है ड्रैगन्स। ज्यादातर लोग भाग जाएंगे, पर हम नहीं, हम वाइकिंग्स हैं। अब थोड़े जिद्दी किस्म के लोग हैं। मैं हूँ हिका। नाम बेतुका है पता है, पर इतना भी बुरा नहीं। माँ बाप मानते हैं भद्दे नाम सुन के पिशाच और दैत्य डर के भाग जाएंगे। जैसे हमारा वाइकिंग का सुंदर हुलिया इसके लिए काफी नहीं। क्या हाल है? चलो चलो उठो, जल्दी हथियार ले आओ। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? अंदर जाओ। तुम बाहर ही क्यों निकले? बच्चे, तुम्हें चोट लग जाएगी। अरे यार, ये फिर यहाँ भाग क्या? तुम बाहर क्या कर रहे हो? अंदर जाओ। ये है स्टोइक विशाल बंदा, कबीले के सरदार। कहते हैं जब वो छोटे थे तो उन्होंने ड्रैगन की खोपड़ी को उसके धड़ से उखाड़ फेंका था। क्या मैं इसे सच मानता हूँ? हाँ मानता हूँ। आज क्या क्या हाथ लगे? ग्रॉन्कल्स, नैडर्स, सिली खोपड़ी, ओह और होक्स ने राक्षसी नाइटमेयर को पकड़ा है। कोई गुस्सैल रात पकड़ा गया? अब तक तो नहीं। ठीक है। ओह, मिल गई फुर्सत आने की। मुझे लगा ड्रैगन उठा के ले गए। क्या मुझे? ना, मैं कुछ ज्यादा ही तगड़ा हूँ उनके लिए। मुझे हजम नहीं कर पाएंगे वो, खास तौर से इसे। वो तुम्हें टूथपिक की तरह इस्तेमाल करेंगे। बड़े नखरे और हाथ बदलने वाला कच्चा पक्का भेजा फ्राई है ये कॉपर। मैं जब से छोटा था तभी से इसका शागिर्द हूँ। हाँ, जितना हूँ उससे भी छोटा। गांव का दूसरा हिस्सा बचाओ, हम इनके हमले का मुंह तोड़ जवाब देंगे। देखा, पुराना गांव और बहुत सारे मकान नए नए। आग लगी है। ओह, वो है फिश लेग्स, स्नॉट आउट, जुड़वा रफनट और टफनट और एस्ट्रिड। ओह, उनका काम कितना धांसू है। क्या कर रहे हैं? मुझे छोड़िए ना, मुझे कुछ करके दिखाना है। ओहो, बहुत कुछ कर दिखाया तुमने, पर सब गलत सलत जगह पे। बस 2 मिनट, मैं ड्रैगन मारूंगा, मेरी जिंदगी बहुत बेहतर हो जाएगी। शायद कोई लड़की भी पड़ जाए। हथौड़ा उठा नहीं सकते, तलवार चला नहीं सकते, तुम तो इसे भी फेंक नहीं सकते। हाँ ठीक है, पर ये मेरी जगह फेंक देगा। देखा, ये जो तुम करते रहते हो, इसी की तो मैं बात कर रहा था। क्या माना थोड़ी सी गड़बड़ हो गई? नहीं, हिकअप। अगर तुम बाहर जाकर ड्रैगन से लड़ना चाहते हो तो तुम्हें बदलना होगा ये सब। क्यों? क्या मुझ में कोई अच्छी बात नहीं? हाँ, कितने समझदार हो तुम। ड्रैगन से नहीं लड़ सकते। हाँ। आप सर देखिए, बड़ा ही खतरनाक खेल खेल रहे हैं। इतनी जबरदस्त धांसू वाइकिंग गिरी को रोक के रखना, इसका अंजाम बहुत ही बुरा होगा। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तलवार तेज करो अभी। एक दिन मैं बाहर लड़ने जाऊंगा, क्योंकि ड्रैगन का शिकार ही यहाँ सब कुछ है। नैडर का सर लाऊंगा तो कम से कम नाम आऊंगा। ग्रॉन्कल मारना मुश्किल है, वो कर दिखाया तो समझो कुड़ी जरूर पटेगी। वो सिली खोपड़ी शानदार, 2 सर दुगना दर्जा। वो ले जा रहे हैं। नीचे की ओर हमला जारी रखो। जल्दी करो। और फिर वहाँ एक राक्षसी नाइटमेयर भी है। उनके पीछे सबसे अच्छे वाइकिंग जाते हैं। उनकी एक बड़ी खराब आदत है, वो खुद को आग लगा लेते हैं। औरों को संभालो, मैं इसे देखता हूँ। और सबसे कमाल का ड्रैगन तो किसी ने देखा ही नहीं। उसका नाम है तुम जाओ। ये खाना कभी नहीं चुराती, नजर कभी नहीं आती और कभी चूकती नहीं। किसी ने अभी तक गुस्सैल रात को नहीं मारा, इसलिए ये शुभ काम मेरे ही हाथों होगा। यहाँ पर डटे रहना ही, कब वहाँ एक योद्धा की जरूरत है। बाहर नहीं, यहीं। कुछ समझ में आया?
कहाँ जा रहे हो? डरो मत, बस यूं गया यूं आया। साथियों चलो पकड़ो उन्हें। संभल के, इन जानवरों में अभी भी काफी दम है। चलो, मुझे भी निशाना लगाना है, शिकार पकड़ना है।